मोर्चे की पूरी कटेल मैं कोई बोलन नहीं आया कोई भाषण नहीं आया मैं सारे का धन्यवाद करना है धनबाद इसलिए करना है कि प्यारे वो जिस दिन अपना मन मत शुरू किया मांग की जे

ਤੋਹੀ ਕੋਈ ਰਾਹ ਅਲਾਈਕਮ ਸਲਮ। ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹ ਸਮਨ ਬੋਲ ਚ ਸੁਭਾਰਿਆ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਅਦਸਰੀ ਹਾਂ ਵਸਦੀ ਇੱਕ ਖਿਆਲ ਦੀ ਪਲੇਸ ਹੰਲਾਕਾ ਸੱਦਦੀ ਹੈ। ਅਦਸਰੀ ਹਾਂ ਵਸਦੀ ਤੇ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਹੰਲਾਕਾ ਸੱਦਦੀ ਹੈ। ਕਦੇ ਹਾਂ ਵਸਦੀ ਕਰਕੇ ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣਦੀ ਹਵਾਲਤ। ਉਹਨਾਂ ਬੋਲ ਚ ਇਸ ਸੰਭਾਰਿਆ

हारी रही है सरकार है आ रही है क्या कहो वो मरो का हमेशा हमारा है जीरा पीछे जो हमला करते बोले सोने हो सोने तेरे पीछे हमला करने वाला कभी जेतू नहीं हो सकता के दुर्गा सरकार ने नहीं मरते

मरदा आनी सरकार को दस देना चाहना कि परमांत मान जी देश तो दे के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी मोर्चा का अपने सभी को धोखा देकर दर्दे पिछ जिमेंगल चीज है प्राप्त करने की जो भावना है खत्म नहीं हो लड़ाई खत्म नहीं हुई फिर, फिर जंग जारी है वो तो जितनी है प्यारे हर हालत जितनी है क्योंकि यह लड़ाई जितने साथे के तो साथे के तो बच्चे आ रहे जंगल नहीं रहे बच्चे जंगल रख रहे हैं कहाँ कहाँ तो ये हैं तो ये देखिया होने का सारे अखबार पढ़े होने का सुने होने का आजकल का सोशल मीडिया का जो है मेंटो मिट्टी का लहर पूरे हाथ पांव जा रही है इसलिए बिना देखे मध्य प्रदेश की सरकार ने एक कानून लेके आता है उस कानून लिखी क्या है कि सरकार जो मर्जी जितों मर्जी थोड़ी तो सब जमीन अक्वायर कर सकती है कि किसान उस जमीन की कीमत देने की लड़ है हम अंदाजा लाओ कि जेकर मध्य प्रदेश के किसान कानून बन सकता है कि फिर पंजाब बन सकता सो इसलिए हमले तो जमीन पर है काका गई है तन कमीन पर हमला नो थे हमला है जमीन की वर्फी समझो जेसान किला किलाई जमीन है

सो इस करके दोस्तों की लड़ाई जारी रखनी है कोई गल नहीं धोखे तो न मोर्चा खेलता मोर्चा जारी है दस दिन चाहिए भगवंत मान ने कहा मोर्चा लगे है डलिया पिंड मोर्चा लगे है और थान थान लेते किसान रोज घट कर रहे पटियाला जिले का सही कीता है का तना का है उसके बाद मोटरसाइकिल है फाजलपा है अमृतसर है ये सारे के मोर्चा चल रहे हैं सो इस मोर्चे में आपको जितना है हर हालत जितना है हर कीमत जितना है असर लास्ट पर नहीं है देखो प्यारे बार बार आगे गल आ रही है देखो मैं महसूस की हूँ? मैं यही महसूस करता हूँ कि देश के अंदर सात लाख किसान खुदकशियां करते हैं और असारे करते हैं इतना एनिया जथेबंद करते हैं फिर जथेबंद का फायदा ये किसान रोज मरी जाने है

गुरु नानक देव जी महाराज सचे पातशाह क्यों मैं कही जो सारे ने जन्म लिया ना उस वे अकाल पुरख वागुरु जी हर एक आदमी मुकदर हर एक आदमी ने किसी ने की करना है ये सारा कुछ लिख के भेजे इस करके जो मैं कहंगे मैं महाराज मेरा तो हाँ, तो उस सतगुरु तो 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 की मर्जी सही उसने स्नेहा घर घर पहुँचाया एम एस पी की गई कोई सुनवा नहीं जानता नहीं सारे घर एम एस पी की कचाती उस नाम है उस गुरु ने उस पातशाह मेरा नहीं उस गुरु जर उस अकाल सो मैं इस करके बेनती तो, तो की दोस्तों कि जोड़ा लोग मार जो अकाल कर लग गया मेरा पूर्ण विश्वास है को तो हारना तो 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 नहीं देगा तो पढ़ के रखेगा आप जीतना तकड़े लिखो जे है मैं एक बेनती भी करनी चाहता भावों अगर अस असी जेजेसी ए सीराने रखी से सी, असं पेट में पैसा कट्ठा करके रख लिया इसे ए सी लाया पेंड में पैसा इकट्ठा करके लाया अब भी ला सकते हैं लेकिन जिन्होंने साान लिटे असी उन्होंने असी वापस लेना है तकड़े हो तो आने ये मोर्चा हो सकता पटियाले होता कितने जे नौजवान ने ट्रालिया भार के सामने लगे आोर यह ट्रालिया ने पुलिस ने परचा है कि इमानदारियाँ दसो कि सारे आपके अंदर की आवाज है कि जेकर पर्चा उन्ना बंदा नहीं करता जिन्ना के तालिया पाप है कि इतने करी है तो अभी इतने करी है चोरा में नगिया कीता है इमाम करे बच्चों को ना का बच्चा खा तो कर बोले या कि बांधे आपके अंदर की आवाज है बांधे या सारे नाने इस गल सहमत हो अगर किसी भी जगह भी डट के मोर्चा में

इस मोर्चे जारी रखने मैं अंदरों भी मेरा मान नहीं कि मैं अन् छा जी तीन दिलवा हुक्म जीते हैं उस हुक्म ने

स्नान दान दान दे तो हर एक जिस तरीके का मोर्चा सामने आए सरकार भी दे दिया जिनी ताकत ना पहला मोर्चा सामने हम सरकार है तो ता दस गुना ताकत ना हो कि आप भी सारे जिनी ताकत ना अगर मोर्चा सामने रखे है कि इन्नी ताकत ना मोर्चा सामोगे

Eu for me, ਦੇਟ ਆਪਕਾ ਹੋਰ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾਓ ਉਹ ਬਾਈ ਜੀ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਹੋਰ ਬਾਈ ਫੋਨ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਲਓ ਮੜੇ ਯਾਰ ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਪੁੱਟ ਲਾ

इस लड़ाई में ताकत का जो कि इस लड़ाई के लड़क सारे तो माफी दो और मोर्चा हमेशा उन्हीं देर तक जारी रखने की सू हिम्मत दो जिन्नी देर तक होती है कि अरकाश जरूर साहब